So today we are starting with chapter number 3, pairs, pair of linear equations in two variables. Okay, easy chapter but little bit lengthy. So please pay attention, take notes wherever necessary. I will tell you when to take notes, what to take note of. Okay, now listen. We have studied about linear equation in two variables in class 9th, if you remember, where a linear equation in two variable looked something like this: ax plus by plus c is equal to 0. This is the standard form of linear equation in two variable. Please note it down. This is the first thing you will note down. Standard form or general form of linear equation in two variable is ax plus by plus c is equal to 0. ठीक है, यहां पे ये जो ax plus by plus c is equal to 0 है, इसमें a, b and c, they can be any real numbers. They can be rational, irrational, whole, integer, fraction, decimal, anything. A, B and C can be any real numbers, but they cannot be zero. So they can be any non-zero real numbers. C can be zero. C can be zero, but A and B cannot be zero. Okay? So if an equation satisfies all these conditions, that is, it is in this form and where A, B and C are any non-zero real numbers, then it is known as a linear equation in two variables. Can anyone tell me which are the two variables we are talking about in this equation? X and Y. Exactly, X and Y. X and Y are the two variables of this linear equation. Okay? अब हमको इस चैप्टर में क्या करना है, लेट मी टेल यू. सो दे विल गिव यू टू लीनियर इक्वेशंस, दैट इज पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस, पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस और साइमल्टेनियस सिस्टम ऑफ साइमल्टेनियस linear equations. These both are the same things. Okay, either you call it pair of linear equations or you call it system of simultaneous linear equations. They both are the same things. Okay, they will give you a pair of linear equations or system of simultaneous linear equations, which will look like this, which will look like this: a1x plus b1y plus c1 equals 0 and a2x plus b2y plus c2 equals 0. Okay, so these are the pairs, are the pair of linear equation or simultaneous system of simultaneous linear equations. We have to solve this pair of linear equations with different methods. So for solving these linear equations, there are different methods. One of the method is graphical method, and the other method is algebraic method. In algebraic method, there is one method which is elimination by substitution. The second method is elimination by equating coefficients. The third method is cross multiplication.
सो व्हाट यू हैव टू डू इज यू हैव टू सॉल्व दीज पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस और सिस्टम ऑफ साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशंस बाय ईदर ग्राफिकल मेथड और वन ऑफ द एलजेब्रिक मेथड एज पर इंस्ट्रक्शंस गिवन टू यू इन द क्वेश्चन. क्वेश्चन में तुम्हें इंस्ट्रक्शन बोलेंगे, बताएंगे कि ये ऐसे सॉल्व करना है और मैं तुम्हें ये सारी मेथड सिखाऊंगा, ग्राफिकल एज वेल एज एलजेब्रिक. ठीक है. अच्छा, व्हाट डू यू मीन बाय सॉल्विंग अ लीनियर इक्वेशन? ठीक है, सॉल्विंग अ लीनियर इक्वेशन मीन्स यू हैव टू फाइंड द वैल्यूज ऑफ एक्स एंड वाई. सो दैट मीन्स सॉल्यूशंस ऑफ अ पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस, सॉल्यूशंस ऑफ अ पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस are the values of x and y which satisfies both equations. Please note it down. We have to find, our idea is to find the solution of a pair of linear equations. So what is the solution? How to find the solution? Ye to bataya maine. ग्राफिकल मेथड या फिर एल्जेब्रिक मेथड. ठीक है, इसमें एल्जेब्रिक में भी तीन मेथड्स हैं. बट व्हाट आर द सॉल्यूशंस ऑफ अ पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस? सॉल्यूशंस आर द वैल्यूज ऑफ एक्स एंड वाई. सो विच वैल्यूज ऑफ एक्स एंड वाई आर वी टॉकिंग अबाउट? दोज वैल्यूज विच सैटिस्फाई बोथ इक्वेशंस. तो हमको एक्स और वाई की ऐसी वैल्यू ढूंढनी है जो दोनों इक्वेशन को सैटिस्फाई करती है. सेटिस्फाई करती है मतलब दोनों इक्वेशंस में बारी बारी अगर हमने एक्स और वाई की वैल्यू सब्स्टिट्यूट की तो एलएचएस और आरएचएस इक्वल आएगा. तो एलएचएस और आरएचएस इक्वल आएगा. वो जो वैल्यूज है एक्स और वाई की, दोज आर नोन एज द सॉल्यूशन ऑफ अ पेयर ऑफ अ लीनियर इक्वेशन. ठीक है, सो दिस इज वेयर वी स्टार्ट आवर जर्नी विद द चैप्टर कॉल्ड pair of linear equations in two variables. So the two variables also I told you, x and y are the two variables. हमें उनकी value ढूंढनी है x और y की. ठीक है, okay. कुछ examples दिए हैं यहाँ पे pair of linear equations के. Please write the examples. फर्स्ट एग्जाम्पल है x प्लस 2y प्लस 5 इज इक्वल टू 0 एंड x माइनस 3y प्लस 7 इज इक्वल टू 0. नाउ हियर यू कैन सी देर आर टू इक्वेशंस, दैट इज अ पेयर ऑफ इक्वेशंस इन टू वेरिएबल्स. बोथ द इक्वेशंस हैव टू वेरिएबल्स x एंड y. सो दिस इज अ पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस इन टू वेरिएबल्स एज योर चैप्टर्स नेम गोज. ओके, हियर वन मोर एग्जाम्पल इज देयर. देर इज नो रिक्वायरमेंट ऑफ राइटिंग दैट, जस्ट राइट दिस एग्जाम्पल. Okay, in the first example, can you please name the values of A, B, and C? Can you please tell me what is the value of A, what is the value of B, and what is the value of C in the first equation? A is 1. Very good. B? B is 2. Very good. C? 5. Very good. See, you can easily identify A, B, and C. A is 1, B is 2, C is 5. In the second equation, can you identify what is A, B, and C? Sorry, A is 1, B? Minus 3. Very good. And C? 7. Very good. Very good. ठीक है? So, this is how you identify A, B and C. This is actually the general form or standard form of your pair of linear equations in two variables. ठीक है? चलो. Now, let's talk about the solution. Solution of system of simultaneous equations or pair of linear equations in two variables. What are the solutions? The solutions are the values of x and y which satisfy both the equations. Solutions are the values of x and y which satisfy both the equations. जो अभी तुमने लिखा, ठीक है? So we are going to do some questions based on the solutions. Let's take some examples. Okay, first example, what you have to do here, show that x is equal to 2 and y is equal to 3. Show that x is equal to 2 and y is equal to 3.
form a solution of the system of simultaneous linear equations, this and this. दो equations दिए तुम्हें, वो दोनों का solution x is equal to 2 और y is equal to 3 है, ये तुम्हें show करना है, prove करना है, ठीक है? So first we will write equation number 1, 4x minus y is equal to 5, और उसके आगे क्या लिखोगे? 1. Please note it down as I am doing it. जैसे मैं लिख रहा हूँ वैसे ही लिखो, अपने तरीके से या कुछ चेंज करके लिखा तो गलत हो जाएगा. नेक्स्ट क्वेश्चन तुम्हें करना है यही तरीके से और तुम्हें मुझे भेजना है करके, तो इसके लिए ये वाला क्वेश्चन अच्छे से समझ लो, ठीक है, और अच्छे से लिख भी लेना. 4x minus y is equal to 5, this is the first equation, ठीक है. Now what we are going to do, we are going to take its LHS. LHS मतलब left hand side. Left hand side क्या है? 4x minus y. अब x की जगह मैं उसकी वैल्यू डालूंगा. x की वैल्यू क्या है मुझे दिए क्वेश्चन में? 2. तो 4 into 2 minus y की जगह उसकी वैल्यू डालूंगा which is 3. 4 2 is 8 minus 3 which is 5. ठीक है. अब ये 5, जस्ट सी व्हाट इज द वैल्यू ऑफ LHS. LHS कम्स आउट टू बी 5, बट 5 इज ऑल्सो द RHS. तो यहां पे आगे लिखो इज इक्वल टू RHS. ठीक है. सो फर्स्ट इक्वेशन के लिए मैंने क्या किया? आई जस्ट प्रूव दैट LHS इज इक्वल टू RHS. ठीक है. नाउ डू द सेम थिंग फॉर द सेकेंड इक्वेशन. सेकेंड इक्वेशन इज 3x माइनस y इज इक्वल टू 3. इक्वेशन नंबर 2, LHS लिख लो सबसे पहले. LHS इज इक्वल टू 3x माइनस y. अब x की जगह 2 डाल दो, 3 इंटू 2 माइनस y की जगह 3 डाल दो. सो 3 टू 6 माइनस 3 विच इज 3. नाउ सी व्हाट इज द वैल्यू ऑफ योर LHS आफ्टर सिंप्लीफिकेशन, आफ्टर सब्स्टिट्यूशन ऑफ वैल्यूज ऑफ x एंड y. इट कम्स आउट टू बी 3. एंड व्हाट इज योर ओरिजिनल RHS? इट इज ऑल्सो 3. So that means I have proved that LHS is equal to RHS in both the equations. So the value of x and y satisfy both the equations. You will write this statement: x is equal to 2 and y is equal to 3 satisfies both equations, and hence it is the solution for given pair of linear equations. ये statement तुम्हें लिखना पड़ेगा in the end. क्या लिखा है statement? X is equal to 2 and y is equal to 3 satisfies both the equations, and hence it is the solution for the given pair of linear equations. समझ में आया तुम्हें कैसे किया, कैसे verify करना है zeros को या solutions को? zeros नहीं बोल सकते यहाँ पे, solutions ही बोलना, ठीक है? But yeah, you can say they are the zeros, but don't call them zeros. जीरो से पॉलिनोमियल में बोलते थे, यहाँ पे हम सॉल्यूशंस बोलते हैं इसको, ठीक है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज शो दैट x इज इक्वल टू 6 एंड y इज इक्वल टू 5 इज नॉट द सॉल्यूशन ऑफ द सिस्टम ऑफ साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशन दिस एंड दिस. नॉट द सॉल्यूशन, इसका मतलब क्या है? कि LHS इज इक्वल टू RHS नहीं होगा, दोनों में नहीं होगा, या तो किसी एक में नहीं होगा तो भी चलेगा. अगर LHS इज इक्वल टू RHS नहीं है आफ्टर सब्स्टिट्यूटिंग द वैल्यूज एज यू जस्ट रोट इट इन द प्रीवियस क्वेश्चन, ठीक है, तो क्या होगा? देन द गिवन वैल्यूज ऑफ x एंड y विल नॉट बी द सॉल्यूशन फॉर द सिस्टम ऑफ साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशंस गिवन टू अस. प्लीज सॉल्व इट एज पर द मेथड विच इज गिवन बाय मी जस्ट नाउ इन द प्रीवियस क्वेश्चन. यू विल सॉल्व इट इन योर बुक. Click a photo and send it to me on WhatsApp after you do it. Please do it.
It should satisfy both the equations. That is the condition for this, these values of x and y to be the solution for the system. यहाँ पे देखो system of simultaneous linear equation या फिर pair of linear equation बोला है. Pair मतलब क्या है, हम दोनों को एक unit मानते हैं, ठीक है, दोनों एक ही system का हिस्सा है. मतलब ये x और y की value दोनों equation को satisfy करनी चाहिए. अगर नहीं करती है तो this values of x and y are is not the solution for the given system of equations. ऐसा ही लिखना है तुम्हें. चलो, yeah, some solutions are here. Let me check. Okay, Arunima sent me. Very good. Exactly the way I have told. Arunima, एक गलती है. Second वाले equation में LHS is equal to RHS. 17 है दोनों. ठीक है, first में नहीं है. Yeah. So that is equal to. Okay. Just make it equal to. That's okay. So x is equal to 6 and y is equal to 5 doesn't satisfy both the equations and hence it is not the solution for the given pair of linear equation. Perfect. बाकी सब perfect है, सिर्फ उसको equal बना दो. Okay, I've got from Janvi. Only, very good, Janvi. Satisfy only one equation, and hence it is not the solution for the given pair of equations, Janvi. Equations, not solution. Very good. Okay, I've got it from Keshar. Do not satisfy both the equation, and hence it is not the solution for the given. Very good, Keshar. Very nice. Perfect. Divya, does not satisfy both the equation and hence it is not the solution for given equation, given pair of linear equation or system of simultaneous equation. Aise likhna. Very good. Kaushal, very good, correct hai. Niharika, why is it laterally inverted image? Sir, because I don't have phone right now and I am trying to take pictures. No, it's okay. Okay, don't worry. Can I change it in my phone? I don't know, somehow. Yeah, but it looks okay. It looks fine to me. I just cannot read, but it looks okay. Baki logo ho gaya. Nitesh, Prince, Arpita, Gritika is clicking picture. Sir, so can I show you in Zoom camera? You may. Yeah, where are you? Yes, where are you? I can't see you. Yeah, I can see you now. Wait. I cannot somehow. Do I have to see it from your mobile? Yeah, it looks okay. It looks correct. Now it is clear. Very good. Good, Nitish. Correct. Very good, Arpita. Okay, let's move ahead. Prince, तुमने भेजा है, मैं बाद में चेक करता हूँ. We have to go ahead now. Okay guys, तो ये भी आपने कर लिया, ठीक है.
अब आते हैं टाइप ऑफ सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन। अब तुम सोचोगे ये टाइप क्या होता है। ओके मानस, नो प्रॉब्लम, आई गॉट योर मैसेज। ओके, ये टाइप्स क्या होता है, लीनियर इक्वेशंस की टाइप्स। ओके, लेट मी टेल यू, लेट मी गिव यू। अरे बारिश आने वाली है भाई, बहुत जोर से, ऐसा मुझे लग रहा है। हाँ हाँ, यस यस, प्रिंस, यू डोंट नो, यू डोंट हैव अ विंडो इन फ्रंट ऑफ यू, मे बी यू हैव, बट यहाँ पे तो जो, ओके प्रिंस, आई कैन सी दैट यू हैव अ विंडो, बट इफ यू वॉन्ट टू सी माई विंडो, सी रेन इज कमिंग ऑन द वे। ओके, पुणे में तो घर के बाहर लाइटनिंग हो रही है। व्हाट आर यू सेइंग, तू पुणे में है मानस? यस सर। ओह माय गॉड, घर के बाहर लाइटनिंग हो रही है मतलब? सर मतलब कि सर कंपाउंड के जस्ट बाहर लाइटनिंग गिरा। हाँ सर। अभी? सर अभी नहीं, मतलब अभी मतलब कि एक दो घंटा। ओह माय गॉड, दैट इज क्रेजी। बी केयरफुल यार, अंदर ही रहना। ओके, सो वी हैव अ सिस्टम ऑफ साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशंस। ठीक है, मैं उसकी टाइप्स बता रहा हूँ। सो इट कैन बी मेजरली ऑफ टू टाइप्स। ये दो टाइप्स के होते हैं, एक तो होते हैं कंसिस्टेंट और दूसरे होते हैं इनकंसिस्टेंट। कंसिस्टेंट एंड इनकंसिस्टेंट। ये जो कंसिस्टेंट सिस्टम ऑफ साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशन होते हैं, इसमें भी दो टाइप होते हैं। एक होता है विच हैज एग्जैक्टली वन सॉल्यूशन, और दूसरे टाइप में होता है विच हैज द सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस विच हैज इनफाइनाइटली इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस। सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस विच हैज एग्जैक्टली वन सॉल्यूशन एंड विच हैज इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस, दे बोथ आर कंसिस्टेंट। कंसिस्टेंट क्यों? क्योंकि ऐसे पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस के सॉल्यूशन एग्जिस्ट करते हैं। ठीक है, वी विल कम अक्रॉस सर्टन पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन जिसके सॉल्यूशन एग्जिस्ट ही नहीं करते, और उनको हम बोलते हैं इनकंसिस्टेंट। ठीक है, इनकंसिस्टेंट मतलब विच हैज द पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस और द सिस्टम ऑफ साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशन विच हैज नो सॉल्यूशंस, विच हैज नो सॉल्यूशंस। अगर नो सॉल्यूशन है तो इनकंसिस्टेंट है, याद रखना। नो सॉल्यूशन मतलब इनकंसिस्टेंट, कंसिस्टेंट मतलब या तो एक सॉल्यूशन है या तो इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन है। ठीक है, सो हमें ये सारी टाइप्स ऑफ सिस्टम ऑफ साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशन पढ़नी है। वी हैव टू अंडरस्टैंड दम, एंड द फर्स्ट वे ऑफ गेटिंग टू नो दीज टू टाइप्स ऑफ सिस्टम ऑफ साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशंस इज प्लॉटिंग आर सिस्टम ऑफ साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशंस ऑन अ ग्राफ पेपर। ठीक है, ये जो प्लॉटिंग वाली चीज मैं बता रहा हूँ, हमने नाइन्थ स्टैंडर्ड में ऑलरेडी की हुई है। नाइन्थ में एक चैप्टर था तुम्हें मैथ्स में, लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स। डू यू रिमेंबर लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स? ठीक है, अब लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स का मैं तुम्हें एक आइडिया देता हूँ। यहाँ पे मेरे पास एक ग्राफ पेपर है, उससे रुको, मेरे पास एक ग्राफ पेपर है जिसमें पूरा मैंने ये बनाया हुआ है। मुझे ये ग्राफ पेपर काम आएगा आज। इसको मैं करता हूँ कॉपी और यहाँ पे मैं लेता हूँ पेस्ट करके इसको।
Do you know what is this known as? कार्टेशियन प्लेन. यस वेरी गुड, दिस इज अ कार्टेशियन प्लेन. ठीक है, एक चीज तुम प्लीज नोट कर लो, क्योंकि ये चीज ना ये फंडामेंटल है और बहुत लोग भूल जाते हैं बार बार. सो आई वॉन्ट यू नॉट टू फॉरगेट इट फॉर अ लॉन्ग टाइम. Any linear equation in two variables can be represented on a Cartesian plane. Any linear equation in two variables can be represented in the form in on a Cartesian plane. It always is in the form of a straight line. हम लोग किसी भी लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स को ग्राफ पे या कार्टेशियन प्लेन पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, और वो हमेशा एक स्ट्रेट लाइन के फॉर्म में ही होती है. कोई भी लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स को अगर ग्राफ पे तुम प्लॉट करोगे तो इट विल बी इन द फॉर्म ऑफ अ स्ट्रेट लाइन. ठीक है, मैं तुम्हें एक रिविजन करवाता हूं क्लास नाइन्थ का. I will teach you how to plot a linear equation in two variable on the graph. ठीक है, हम लोग एक example लेके एक linear equation in two variable को graph पे plot करेंगे. ठीक है, चलो suppose मेरा equation है, यहां से एक value ले लें, 3x minus 2y is equal to 4. Okay, so my equation which I am going to plot on this graph is 3x minus 2y is equal to 4. Remember that. I will put this here for a moment. Some issue with my okay. What the hell, man? Wait just a moment. Okay, so let me take the example 3x minus 2y is equal to 4. ठीक है, अब ये वाले लीनियर इक्वेशन को मुझे इस ग्राफ पे रिप्रेजेंट करना है. मैंने अभी तुम्हें बताया, एक स्टेटमेंट दिया कि किसी भी लीनियर इक्वेशन को तुम जब ग्राफ पे रिप्रेजेंट करोगे इट विल बी ऑलवेज इन द फॉर्म ऑफ अ स्ट्रेट लाइन. मतलब इसका रिप्रेजेंटेशन विल बी अ स्ट्रेट लाइन ऑन द कार्टेशियन प्लेन. लेट सी वेदर इट इज अ स्ट्रेट लाइन और नॉट. नाउ इफ यू रिमेंबर हाउ टू प्लॉट दिस इक्वेशन ऑन द ग्राफ, इट इज वेरी सिंपल. फर्स्ट थिंग यू डू इज यू Table. Exactly, you draw a truth table जिसमें तुम चार कॉलम बनाओगे. पहली कॉलम में लिखोगे x और y, और x की कोई भी तीन रैंडम वैल्यूज तुम सिलेक्ट करोगे, 0, 1 एंड -1. ये तीन मेरी फेवरेट वैल्यूज है. मैं हमेशा किसी भी इक्वेशन के लिए ये तीन वैल्यूज ले लेता हूँ. और उसके बाद के स्टेप में तुम्हें एक्सप्लेन कर रहा हूँ, दिस इज अ रिविजन फ्रॉम क्लास नाइन्थ. रिमेंबर, when x is equal to 0,
थ्री टाइम्स ज़ीरो माइनस टू वाई इज इक्वल टू फोर, माइनस टू वाई इज इक्वल टू फोर एंड वाई इज इक्वल टू फोर बाय माइनस टू, सो वाई इज इक्वल टू माइनस टू. जब एक्स ज़ीरो होता है तो वाई की वैल्यू माइनस टू होती है. तो यहाँ पे फिल करो टेबल. अब आगे ले जाओ, व्हेन एक्स इज इक्वल टू वन, थ्री टाइम्स वन माइनस टू वाई इज इक्वल टू फोर, थ्री माइनस टू वाई इज इक्वल टू फोर, माइनस टू वाई इज इक्वल टू फोर माइनस थ्री, माइनस टू वाई इज इक्वल टू वन, वाई इज इक्वल टू वन बाय माइनस टू, वाई इज इक्वल टू माइनस जीरो पॉइंट फाइव, माइनस जीरो पॉइंट फाइव. इसको भर दो नेक्स्ट में. एंड लास्ट वाला, व्हेन एक्स इज इक्वल टू माइनस वन, ठीक है, व्हेन एक्स इज इक्वल टू माइनस वन, थ्री इंटू माइनस वन माइनस टू वाई इज इक्वल टू फोर, माइनस थ्री माइनस टू वाई इज इक्वल टू फोर, माइनस टू वाई इज इक्वल टू फोर प्लस थ्री, माइनस टू वाई इज इक्वल टू सेवन, वाई इज इक्वल टू सेवन बाय माइनस टू, वाई इज इक्वल टू माइनस थ्री पॉइंट फाइव. सिंपल कैलकुलेशंस है, नाइन्थ में किया हुआ टॉपिक है, याद आ जाना चाहिए अब तक, माइनस थ्री पॉइंट फाइव. अब क्या करना है, प्लॉटिंग करना है. टेंथ के बच्चे हो, प्लॉटिंग जानते होंगे तुम लोग, ठीक है, नहीं जानते मैं दिखाता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है. सो आई विल चूज द रेड कलर. फर्स्ट पेयर ऑफ पॉइंट्स विच आई विल प्लॉट ऑन माई ग्राफ इज जीरो कॉमा माइनस टू. नाउ जीरो कॉमा माइनस टू एक ऐसा पॉइंट है जिसका एक्स कोऑर्डिनेट जीरो है, तो ये कहाँ पे लाई करेगा, वाई एक्सिस पे, वाई एक्सिस पे जीरो से नीचे, यहाँ पे ये है जीरो कॉमा माइनस टू. डिड यू सी दैट? या मैं इसको और जूम करके दिखाऊं तुम्हें, जूम करता हूँ और, अब दिखा या और जूम करूं, दिख रहा है ना, विजिबल है ना क्लियरली? ओके, जीरो कॉमा माइनस टू, जीरो कॉमा माइनस टू. ओके, नेक्स्ट इज वन कॉमा माइनस जीरो पॉइंट फाइव, वन कॉमा माइनस जीरो पॉइंट फाइव. ओके, वन कॉमा माइनस जीरो पॉइंट फाइव कहाँ पे है? वन कॉमा माइनस जीरो पॉइंट फाइव इज ओवर हियर. इट इज नॉट क्लियर बट दिस इज वन कॉमा माइनस जीरो पॉइंट फाइव. वन एक्स एक्सिस पे वन के नीचे और वाई एक्सिस पे जीरो पॉइंट फाइव, माइनस जीरो पॉइंट फाइव के राइट साइड में, वन कॉमा माइनस जीरो पॉइंट फाइव. थर्ड पॉइंट इज माइनस वन कॉमा थ्री पॉइंट फाइव, माइनस वन यहाँ पे है, 3.5 यहां पे है, ये दोनों का इंटरसेक्शन होगा यहां पे. हे, देयर इज समथिंग रॉन्ग. सर, माइनस 1 विल बी बिलो द एक्स एक्सिस. नो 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 नो, इट इज परफेक्ट. माइनस 3.5 विल बी बिलो. या, यू आर राइट, माइनस 3.5 विल बी बिलो. सो माइनस 1 एंड माइनस 3.5 विल बी ओवर हियर. एग्जैक्टली, दैट्स व्हाट आई वाज थिंकिंग. ठीक है, तो अगर तुमने गलत प्लॉटिंग किया या कैलकुलेशन में गलत किया या फिर तुम्हारा टेबल गलत हो गया, ट्रुथ टेबल, तो ये तीनों पॉइंट में से लाइन पास नहीं होगी. रिमेंबर, फॉर द लाइन टू पास थ्रू ऑल द थ्री पॉइंट्स, रिमेंबर दैट फॉर द लाइन टू पास थ्रू ऑल द थ्री पॉइंट्स, योर कैलकुलेशंस शुड बी करेक्ट, योर प्लॉटिंग शुड बी करेक्ट. ओके, ओके, नाउ आई एम गोइंग टू टेक दिस लाइन एंड मेक इट पास थ्रू ऑल द थ्री पॉइंट्स. ठीक है, पास हो गई, ये तुम्हारा एरो आ गया और ये है तुम्हारा रिप्रेजेंटेशन ऑफ दिस इक्वेशन. दिस इज लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल ऑन द ग्राफ. देखा, मैंने जो बोला था तुम्हें कि कोई भी लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल ऑलवेज ऑलवेज रिप्रेजेंट्स अ स्ट्रेट लाइन ऑन द कार्टेशियन प्लेन. तो यहां पे मैं लिख दूंगा, दिस इज 3x माइनस 2y इज इक्वल टू 4. 3x माइनस 2y इज इक्वल टू 4. ओके, सो दिस इज हाउ यू प्लॉट लीनियर इक्वेशन ऑन द कार्टेशियन प्लेन. अब आगे मैं तुम्हें कुछ चीजें बताने वाला हूं, ठीक है.
I just told you that the system of linear equations can be consistent and inconsistent. ठीक है, अभी मैं इसके बारे में बात करूंगा. Sometimes you will see that when you plot two equations, that is your pair of linear equations on the graph, your simultaneous linear equation, system of simultaneous linear equations on the graph, both the lines which you are plotting, they will intersect with each other like this. They will intersect with each other at exactly one point. तो ऐसी जो intersecting lines होती है, intersecting lines, ठीक है, they always represent, intersecting lines represent consistent pair of linear equations. प्लीज ये नोट कर लो. क्या नोट करना है तुम्हें? इंटरसेक्टिंग लाइंस रिप्रेजेंट कंसिस्टेंट पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस. इंटरसेक्टिंग लाइंस रिप्रेजेंट कंसिस्टेंट पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस. कंसिस्टेंट क्यों? क्योंकि इसके पास एक सोल्यूशन होता है. सोल्यूशन मतलब द वैल्यूज ऑफ एक्स एंड वाई विच सेटिस्फाई बोथ द इक्वेशंस. ठीक है, सो ऐसी कौन सी वैल्यू है जो बोथ द इक्वेशन या दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगी? दैट इज द वैल्यू ऑफ दिस पॉइंट. व्हाट यू मीन बाय वैल्यूज ऑफ दिस पॉइंट? यू मीन के इसका एक्स कोऑर्डिनेट और इसके वाई कोऑर्डिनेट की जो वैल्यू होगी, दैट वैल्यू विल बी द सोल्यूशन ऑफ बोथ द साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशंस. ये x की वैल्यू और ये y की वैल्यू, जहां पे ये दोनों लाइन इंटरसेक्ट कर रही है, ये दोनों लाइंस के लीनियर इक्वेशंस को सेटिस्फाई करेगी. ठीक है, इसलिए हम लोग इंटरसेक्टिंग लाइंस को रिप्रेजेंट करने वाले सिस्टम ऑफ पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस को हम लोग कंसिस्टेंट बोलते हैं. ठीक है, सो दिस इज द मीनिंग ऑफ कंसिस्टेंट. अब हम लोग देखते हैं कि इनकंसिस्टेंट क्या होता है. दिस इज इनकंसिस्टेंट. इनकंसिस्टेंट मतलब मैंने मेरी दोनों लाइन को ग्राफ पे प्लॉट किया और दोनों क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं? पैरेलल लाइंस. सो व्हेनेवर यू गेट पैरेलल लाइंस एज द पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस ऑन ग्राफ, दैट मींस दे विल रिप्रेजेंट, पैरेलल लाइंस रिप्रेजेंट इनकंसिस्टेंट pair of linear equations. Parallel lines represent inconsistent pair of linear equations. क्यों? क्योंकि parallel line तो कहीं intersect ही नहीं होती. Intersect नहीं होती, इसका मतलब क्या है? कि they have no solutions. There are no values of x and y which satisfy both the equations together simultaneously at once. So they have no common solutions. समझ में आया? हमने एक नो सोल्यूशन वाला तुमने किया था ना, जो मुझे फोटो खींच के भेजा था, उसमें नो सोल्यूशन था ना. इट वॉज नॉट अ सोल्यूशन. क्यों? क्योंकि दोनों लाइन्स को जब तुम ग्राफ पे प्लॉट करोगे तो तुम्हें पैरेलल लाइन्स मिलेगी. दे विल नॉट इंटरसेक्ट एनी वेयर. एंड समटाइम्स यू गेट दिस थिंग, को इंसिडेंट लाइन्स. को इंसिडेंट वर्ड जो है ना, को इंसिडेंट, इट कम्स फ्रॉम अनदर वर्ड विच इज को इंसाइडिंग, विच कम्स फ्रॉम अ वर्ड को इंसाइड. को इंसाइड का मतलब क्या होता है? एक ही लाइन के ऊपर दूसरी लाइन अगर मैं ड्रॉ करता हूं, दोनों लाइन एक दूसरे के ऊपर है, तो उनको हम को इंसाइडिंग लाइन्स बोलते हैं. समटाइम्स इट हैपन्स that when you plot your given system of linear equations on the graph, you get coinciding lines. Coinciding lines ya coincident lines represent pair of equations which are consistent. बट कंसिस्टेंट का यहां पे क्या मीनिंग है पता है? इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशंस. इनफाइनाइटली
many solutions. Okay, so some pair of linear equations which represent coincident lines on the graph, they represent a consistent pair of linear equations with infinitely many solutions. यहाँ पे x और y की इनफाइनाइट वैल्यूज होगी जो इन दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगी. ठीक है, सो दीज आर द टाइप्स ऑफ लीनियर इक्वेशंस एंड आई हैव एक्सप्लेन्ड यू विद अ ग्राफ. और उससे पहले मैंने ग्राफ ड्रॉ करके भी बताया कि कैसे कोई भी लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल का ग्राफ एक स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करता है. ठीक है, सो यू शुड हैव दीज टाइप्स ऑफ लीनियर इक्वेशंस इन योर माइंड वेरी क्लियरली. जब इसके ऊपर कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा तो यू शुड बी एबल टू आंसर. ठीक है, शैल वी गो अहेड? एवरीवन हैज नोटेड दिस अबाउट कंसिस्टेंसी ऑफ पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस. वेरी गुड, चलो लेट्स गो अहेड. So we are going to start with the graphical representation of linear equation in two variables. Graph से हम लोग शुरुआत करेंगे. अब हमें करना क्या है, word problem दिया रहेगा हमको, वो word problem को हमें algebraically और graphically represent करना है. देखो कैसे, the first word problem, 10 students of standard class X, class 10 took part in mathematics quiz. If the number of girls is 4 more than number of boys, रिप्रेजेंट दिस सिचुएशन एल्जेब्रिकली एंड ग्राफिकली. ठीक है, क्लास 10 के 10 बच्चों ने पार्ट लिया. किसमें? मैथमेटिक्स क्विज में पार्ट लिया. टोटल बच्चे 10 थे, उसमें कुछ गर्ल्स थी और कुछ बॉयज थे. ओके, सो मैं क्या बोल रहा हूं यहां पे, लेट द नंबर ऑफ गर्ल्स बी एक्स एंड लेट द नंबर ऑफ बॉयज बी वाई. ये मेरा स्टार्टिंग का इनिशियल स्टेटमेंट है, क्योंकि मुझे पता नहीं है कितने गर्ल्स है कितने बॉयज है, तो मैंने उसको एक्स और वाई ले लिया. टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स मुझे पता है 10 स्टूडेंट्स, तो फर्स्ट इक्वेशन तो बन गया एक्स प्लस वाई इज इक्वल टू 10, इक्वेशन नंबर 1. इसमें कुछ ज्यादा सोचना नहीं पड़ा, क्योंकि कुछ गर्ल्स थी और कुछ बॉयज थे, टोटल 10 स्टूडेंट्स थे, तो x प्लस वाई 10. और बोला है नंबर ऑफ गर्ल्स इज 4 मोर देन द नंबर ऑफ बॉयज, मतलब x माइनस वाई इज इक्वल टू 4. गर्ल्स बॉयज से 4 ज्यादा है, गर्ल्स माइनस बॉयज 4 है, गर्ल्स x है बॉयज y है, तो x माइनस वाई 4 है. सो दिस इज नथिंग बट algebraic representation. This is the, you can say, algebraic representation, that is formation of equation. अभी इसको ग्राफिकली भी मुझे रिप्रेजेंट करना है, तो ग्राफिकली कैसे करेंगे, तो मैं क्या करूंगा, इन दोनों का ट्रुथ टेबल बना के यहीं पे इन दोनों का ट्रुथ टेबल बनाऊंगा. पहले बनाऊंगा x प्लस वाई इज इक्वल टू 10 का. ट्रुथ टेबल सिंपल होता है, मैं एक ऐसा बॉक्स बनाता हूं जिसमें मुझे चार कॉलम बनानी है. चार कॉलम बन गई, ऊपर x नीचे y लिखना है. x की 3 वैल्यू लेनी है, y की 3 वैल्यू लेनी है. ठीक है, दूसरा इक्वेशन है x माइनस वाई इज इक्वल टू 4, x की 3 वैल्यू, y की 3 वैल्यू. ओके, चलो लेट्स टेक हेल्प फ्रॉम सम पीपल. निहारिका, यस सर, या प्लीज कैन यू टेल मी विच वैल्यूज ऑफ एक्स शुड आई टेक इन द फर्स्ट इक्वेशन. सर,
सर 0 1 एंड माइनस वन. ओके, कैन यू थिंक ऑफ सम अदर वैल्यूज? यू आर फ्री टू टेल मी, फ्री टू थिंक ऑफ एनी अदर वैल्यूज ऑफ एक्स एंड वाई. जस्ट इतना याद रखना कि मेरे ग्राफ में ना स्पेस लिमिटेड है. स्पेस लिमिटेड है मतलब अगर मैं मेरे ग्राफ को देखूं यहाँ पे, ओप्स, सर कैन वी टेक 0, 1 एंड 2? वी कैन टेक एनी वैल्यूज. ठीक है, सी बिकॉज बाय टेकिंग 0, 1 एंड 2 वॉट एवर नंबर्स आई एम गोइंग टू प्लॉट ऑन दिस ग्राफ, ठीक है, दे शुड फिट इन टू द ग्राफ. अगर ये फिट नहीं होंगे ना तो देन देर विल बी एन इश्यू. ठीक है सर, 0, 5, 4 एंड 7. यू आर राइट. वेट, लेट मी जस्ट इरेज दिस, डिलीट दिस एंड गेट अ न्यू ग्राफ हियर. ओके, नाउ डू यू सी दैट द नंबर्स ऑन एक्स एक्सेस आर ओनली अप टू फ्रॉम -9 to +9 एंड ऑन वाई एक्सेस इट इज -10 to +10. मेरे नंबर्स या फिर जो मेरे पॉइंट्स है, कोऑर्डिनेट्स है, दे शुड नॉट बी ग्रेटर देन दीज नंबर्स, एनी कोऑर्डिनेट्स एक्स और वाई. ठीक है, सो सिंपल चीज आई कैन, सिंपल थिंग विच आई कैन डू ओवर हियर इज दैट मैं कुछ ऐसे नंबर सिलेक्ट कर लूँ. सम नंबर्स विच आई सिलेक्ट ओवर हियर आर सच दैट देयर सम इज 10 एंड देयर वैल्यू इज स्मॉलर देन +-10. ठीक है, जैसे मैं x की जगह 5 और y की जगह 5 ले सकता हूँ. कैन आई टेक x 5 एंड y 5? यस सर, बिकॉज 5 प्लस 5 इज 10, राइट? कैन आई टेक x 4 एंड y 6? कैन आई टेक x 6 एंड y 4? Yes, sir. So, इससे क्या होता है कि x प्लस y इज इक्वल टू 10 का जो कॉम्बिनेशन है वो तो क्रिएट हो ही रहा है. x और y की वैल्यू का जो सम मैं ले रहा हूँ यहाँ पे, इफ आई एम टेकिंग द सम ओवर हियर, द सम रिमेन्स द सेम, दैट इज 10 इन ऑल द थ्री केसेस. जस्ट अ मोमेंट, लेट मी जस्ट, इफ यू सी द सम, 5 + 5 = 10, 4 + 6 = 10, 6 + 4 = 10. और ये जो नंबर्स है 5, 4, 6, दे आर ऑल इन द लिमिट, मतलब वो आसानी से प्लॉट हो जाएंगे. सो वी कैन डू इट डायरेक्टली इन दिस चैप्टर, यू डोंट हैव टू डू दैट थिंग विच आई शोड यू. ओनली फॉर कॉम्प्लिकेटेड इक्वेशंस यू हैव टू शो द स्टेप्स दैट हाउ यू फिल्ड द ट्रूथ टेबल. ट्रूथ टेबल को तुमने कैसे फिल किया वो दिखाने के लिए, लेट मी जस्ट जूम आउट एंड गो अबाउ. यू सी दिस एवरी वन, कैन यू सी दिस स्टेप्स जो मैंने यहाँ पे दिखाए थे प्रीवियस क्वेश्चन में? ये स्टेप्स हमेशा करके दिखाने का जरूरत नहीं है, ये सिर्फ तुम कॉम्प्लिकेटेड इक्वेशंस में करोगे. जो डायरेक्ट इक्वेशन है x प्लस वाई इज इक्वल टू 10, यहाँ पे तो तुम डायरेक्टली इसको फिल कर सकते हो ट्रूथ टेबल को. ठीक है, यू डोंट हैव टू शो दीज स्टेप्स. ओके, चलो अब मुझे लेट मी आस्क मानस, आर यू देयर? मानस, टेल मी द वैल्यूज ऑफ एक्स एंड वाई विच सेटिस्फाई दिस इक्वेशन, एक्स माइनस वाई इज इक्वल टू 4. एक्स और वाई का डिफरेंस अपना 4 रहना चाहिए और नंबर्स छोटे होने चाहिए. फिर भी थोड़ा बड़ा है, x में -9 तक ही आ रहा है, फिट हो रहा है, थोड़े छोटे नंबर ले सकते हो. तो सर x को -2 और y को 2 ले लेते हो? ओह यस, x -2 एंड y 2, -2 -2 -2 -2, ये हो जाएगा -2 + 2, ये तो 0 हो जाएगा यार दोनों का. y को सर 2 बोला था. ओह सॉरी, सो दिस विल बी माइनस, तो -4 हो जाएगा दोनों का डिफरेंस. नहीं, वन सेकेंड, हाँ सही है, -2 -4 हो जाएगा यार,
सही है ना, एक्स माइनस टू, सो 6 एंड 2, 6 एंड 2 ज़्यादा अच्छा है, 6 एंड 2 ज़्यादा सो ईजी है, 5 एंड 1, 6 एंड 2, 6 माइनस 2 इज 4, 5 एंड 1, 5 माइनस 1 इज 4, ऐसे कोई और नंबर फोर एंड बताओ, जीरो 7 एंड 3, 7 एंड 3, फोर 4 एंड 0 एंड मुझे ज़्यादा सही लग रहा है, 4 माइनस 0 इज 4, सही है ना? आर यू गेटिंग द लॉजिक बिहाइंड इट? मैंने कैसे फिल किया टेबल? तुम्हें इसके लिए पूरे कैलकुलेशंस दिखाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है? नाउ लेट अस प्लॉट दीज वैल्यूज इन टू आर ट्रूथ टेबल। ठीक है, ये वैल्यूज को हम लोग ट्रूथ टेबल पे प्लॉट करेंगे। चलो, प्लॉटिंग करने के लिए कौन मुझे हेल्प करेगा? जानवी, फर्स्ट, आई एम सॉरी फॉर दैट, फर्स्ट नंबर टू बी प्लॉटेड इज दिस 5.5। कहाँ पे है 5.5? कौन से क्वाड्रेंट में है? फर्स्ट क्वाड्रेंट, दोनों पॉजिटिव है, 5 और 5। फर्स्ट क्वाड्रेंट इज ओवर हियर, बोथ एक्स एंड वाई आर पॉजिटिव इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट, यू रिमेम्बर? एक्स इज पॉजिटिव, वाई इज ऑल्सो पॉजिटिव। ओके, टेल मी वेर इज 5.5? हम लोग 5 पे यहां पे मार्क करेंगे, एक्स एक्सिस पे, वाई एक्सिस पे, एंड देन वी विल एक्सटेंड इट टूवर्ड्स ईच अदर इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट एंड विल फाइंड द लोकेशन ऑफ 5.5। ठीक है, ये मैंने ऐसे मार्क किया है, प्लॉट किया है, मैं ये नहीं करूंगा नेक्स्ट टाइम, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है ये प्लॉटिंग की, ये तुम्हें नेचुरली आना चाहिए। ठीक है, ये तुम्हें नेचुरली आना चाहिए, 5.5 प्लॉट करना इज नॉट अ बिग डील, 5.5। ठीक है, नेक्स्ट इज 4.6, 4 इज ओवर हियर ऑन द एक्स एक्सिस, 6 इज ओवर हियर, सो 4.6 इज हियर, देन 6.4, 6 इज ओवर हियर, 4 इज ओवर हियर, यू सी दैट? नाउ पासिंग थ्रू ऑल दीज 3 पॉइंट देर विल बी अ सिंगल लाइन एंड दिस लाइन विल पास थ्रू ऑल द 3 पॉइंट्स लाइक दिस। यू सी दैट? सो दैट इज वन ऑफ द लाइन, दैट इज वन ऑफ द लाइन, और इस लाइन का इक्वेशन क्या है? एक्स प्लस वाई इज इक्वल टू 10। अब दूसरी लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, दूसरी लाइन ड्रॉ करने के लिए दूसरे पॉइंट्स प्लॉट करने पड़ेंगे, सो आई जस्ट गिव दिस फर्स्ट लाइन रेड कलर, ठीक है, और ये सेकेंड वाले को ब्लू ही रखते हैं। चलो ब्लू से प्लॉट करेंगे, 6.2, 6.2 किधर है? 6 यहां पे है, 2 यहां पे, ये रहा 6.2, 5.1, 5.1 यहां पे है, एंड 4.0, 4.0 इज ऑन द एक्स एक्सिस, द कोऑर्डिनेट हुज एक्स कोऑर्डिनेट इज 4 और द पॉइंट हुज वाई कोऑर्डिनेट इज 0 लाइज ऑन द एक्स एक्सिस, यू माइट बी फेमिलियर विद दैट फ्रॉम क्लास 9। ठीक है, प्लॉटिंग मैंने किया, ये सारी ना एक एक छोटी छोटी चीज़ें बता रहा हूँ, आई एम नॉट गोइंग टू गो इन सो मच ऑफ डिटेल फ्रॉम नेक्स्ट क्लास ऑनवर्ड्स, रिमेंबर दैट, दिस इज जस्ट फॉर द फर्स्ट क्लास सो दैट यू आर ऑल कंफर्टेबल विद द नॉलेज ऑफ। यस निहारिका, नो नो, इट इज कंपल्सरी टू ड्रॉ ऑल द 4 क्वाड्रेंट्स, ओके, इन ऑल द क्वेश्चंस, बिकॉज व्हाट हैपेंस इज वी डोंट नो विच इक्वेशन व्हेन इट विल यील्ड अस अ नेगेटिव नंबर एंड वी डोंट नो इन विच क्वाड्रेंट दैट कोऑर्डिनेट माइट लाई, सो वी हैव टू बी प्रिपेयर्ड फॉर दैट एंड वी हैव टू ड्रॉ ऑल द 4 क्वाड्रेंट्स इन ऑल द क्वेश्चंस इन दिस चैप्टर थ्रू आउट। ओके, एंड सर व्हाट इफ वी फाइंड द दीस वैल्यूज एंड देन ड्रॉ आवर कार्टेशियन, देन कैन वी डू दैट? या यू कैन डू दैट, बट आई विल मींस आई एम नॉट वेरी श्योर अबाउट दैट ओनली फर्स्ट क्वाड्रेंट इज अलाउड और नॉट, बट या इफ यू
have all the positive values? You can. But you know what? See, this line is going down. This line is going in the second quadrant and this is going in the third quadrant. If you show it like this, it looks very presentable in the whole Cartesian plane. You have a wider idea about where the other coordinates of this particular line lies and what can be their values. Okay, so that's why I will always prefer to draw it like this. Anyways, now what I'm asking you is to look at where these two lines are intersecting. These two lines are intersecting at this point. कोई मुझे ये point of intersection के coordinates बता सकता है? सेवन कॉमा थ्री. वेरी गुड. कैन यू टेल मी के x क्या है इस वेरी गुड, और y क्या है? यू नो वॉट वी टुक एट एज x इन द क्वेश्चन. यहाँ पे क्वेश्चन देखो, x हमने क्या लिया था? नंबर ऑफ गर्ल्स को x लिया था, और नंबर ऑफ बॉयज क्या लिया था? Yeah, so we have actually solved this pair of linear equation, simultaneous pair of linear equation graphically. मतलब number of girls 7 है और number of boys 3 है. हमने सिर्फ इसको represent नहीं किया, इसको solve भी कर दिया हमने. ठीक है, मेरे को सबसे पूछना है, is it clear to everyone कैसे graphically हमने इसको represent करके solve किया? Yes sir. Yes sir. Nitish, डिड यू अंडरस्टैंड दिस फॉर श्योर? क्योंकि इसके बाद के जो दो क्वेश्चन हैं, मैं सिर्फ तुम्हें इक्वेशन बनाने में हेल्प करूंगा. इसका प्लॉटिंग, ग्राफिकल प्लॉटिंग तुम्हें करना है एज होमवर्क. होमवर्क के साथ अलॉन्ग विद दैट, दैट ऑल्सो यू हैव टू डू. ग्राफिकल प्लॉटिंग आप लोग करोगे, मैं तुम्हें इक्वेशन बनाने का हेल्प करूंगा. प्रणव, आर यू देयर? प्रणव, गीतिका, आर यू देयर? डिड यू अंडरस्टैंड गीतिका एवरीथिंग विच आई जस्ट टॉट यू? प्रिंस, बोर हो रहा है क्या तुमको? नहीं ना, समझ में आ रहा है सब कुछ? ओके, ग्रेट. ओके, सो एज यू कैन सी फ्रॉम देयर मेथड, दिस इज देयर इक्वेशंस विच सिमिलर टू व्हाट वी हैव डन. उनका ट्रूथ टेबल देखो, अलग अलग वैल्यूज लिए. उनका ट्रूथ टेबल हमारा ट्रूथ टेबल मैच नहीं करता है, फिर भी हमारे आंसर्स मैच करते हैं. इसका ये मतलब है कि ट्रूथ टेबल में तुम कौन सी वैल्यूज लेते हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, सिर्फ वो इक्वेशन को सेटिस्फाई करनी चाहिए. ठीक है, एंड देन दे हैव ऑल्सो प्लॉटेड द ग्राफ लाइक दिस. उनका सिर्फ स्केल अलग है, उनका स्केल 1 सेंटीमीटर इज इक्वल टू 2 यूनिट्स है शायद. ठीक है, हमारा स्केल 1 सेंटीमीटर इज इक्वल टू 1 यूनिट है, बट द ग्राफ लुक्स एग्जैक्टली सेम. राइट, इट इज ऑब्जर्व दैट द टू लाइन्स इंटरसेक्ट एट 0.7 and 3. करेक्ट, हमको भी यही वैल्यू मिली थी. ओके, द नेक्स्ट क्वेश्चन. यस, वन सेंटीमीटर इज इक्वल टू 1 यूनिट, दैट इज द करेक्ट थिंग. वॉट अदर थिंग डिड यू से? नो नो, 1 सेंटीमीटर इज इक्वल टू 1 यूनिट, बिकॉज दिस यूज्ड टू राइट लाइक दैट, बट माय स्कूल टीचर टोल्ड मी टू राइट इट एज 1 big block = 1 unit. बट वॉट काइंड ऑफ ग्राफ डू यू यूज, दैट इज द क्वेश्चन देन. What kind of graph is this the same? Yeah, same. So in this graph paper, this block, big block, is equal to 1 centimeter. Okay. It is. Yeah, I know that. Yeah. But my ma'am told that the board teachers, while they are just checking the papers now, they won't be able to measure the box exactly, right? So she was telling me to write it as 1 big block = 1 unit. No problem, do that. They won't have that much time to measure 1 block. No, no, see, it is, these graphs are printed in a standard size. Yeah. Okay, some graphs, the graphs which I am showing you over here, the green graph, it has 1 block is equal to 1 centimeter. So that is the standard size. Nobody will measure.
if you purchase a scale from market, you have markings written on it, 1 centimeter, 2. You don't verify it, you don't measure it, you consider it, right? That's why, that's how this is also considered, that one block is 1 centimeter. But if your teacher is telling, okay, no problem. But if you have this kind of graph, the blocks are bigger, and if the blocks are bigger, then the scale changes. Then you should write. Yeah, that's what. Yeah. Like, if we say one big block, we don't know how many blocks you are counting in one big block. Like there are like millions of blocks. Okay. I don't quite understand that because one big block over here is, I'll show you here exactly what is one big block. One big block is this thing, this space. Okay, and this space has fixed dimensions. It is 1 centimeter by 1 centimeter. It is a square of size 1 centimeter by 1 centimeter, which whose area is 1 centimeter square. Okay, so this is a fixed graph. But graphs also, they come in different varieties. But generally, CBSE schools and CBSE students, they get this graph. So that's why they write 1 centimeter is equal to. But if your teacher is telling one big block, write one big block. There is no issue. Yes, sir. Okay, next question. Thank you, sir. Yeah, next question. So next question is, as I told you, I'm going to form the equation for you. You have to represent. So I'm going to represent the solution algebraically. You have to represent this equation graphically. And how will you do that? You will take a graph paper. Before that, you keep your truth table ready. Then take a graph paper, make Cartesian planes, plot the numbers, and plot the coordinates, and draw the lines passing through them. And that's it. That's what you need to do. ठीक है, जितना मैंने अभी तक समझाया तुमको वही करना है. ठीक है, आई एम श्योर एवरीबडी विल बी एबल टू डू दैट. चलो देखते हैं ये क्वेश्चन क्या है. द कॉस्ट ऑफ 3 kg ऑफ पोटैटोज एंड 6 kg ऑफ अनियंस इज ₹90, वेर एज कॉस्ट ऑफ 1 kg ऑफ पोटैटोज एंड 2 kg ऑफ अनियंस इज ₹40. रिप्रेजेंट दिस सिचुएशन एल्जेब्रिकली एंड ग्राफिकली. सो माई opening statement to start this question will be, let, please note it down, let the cost of 1 kg of potato be rupees x, and let the cost of 1 kg of onion be rupees y. Let the cost of 1 kg of potato be rupees x, and let the cost of 1 kg of onion be rupees y. Okay. Now, according to the first situation, we have 3 kgs of potatoes. So, if 1 kg of potato cost rupees x, 3 kgs of potatoes will cost how much? 3x. 3x. Okay. And means plus. Uske saath aur bhi kuch hai. 6 kg of onions. If 1 kg of onions cost rupees y, 6 kg of onions will cost 6y, and that is equal to, the total cost comes to 90. Now if you see this equation, there is something common. 3 is common. Take out 3 common. So x plus 2y is equal to 90. So x plus 2y is equal to 90 by 3. So x plus 2y is equal to 30. This is equation number 1. Okay, I simplified the equation and then named it as equation number 1. What about equation number 2? Very simple. 1 kg of potato and 2 kg of onion cost rupees 40. Very simple. 1 kg of potato cost rupees x plus 2 kg of onion total together cost rupees 40. This is equation number 2. So I have represented both the equations for you algebraically. You will represent these two equations graphically in your homework. I will check these graphs, whether you have plotted it properly or not, and whether you are following the instructions or not. ठीक है, लिख लिया सबने दोनों equations, note कर लिए. Yes, sir.
Okay, moving ahead. See, they have plotted the truth table and everything, and surprise, how do the lines look like? Are they parallel? Yes, the lines will be parallel, remember. So what kind of equations do they represent? Inconsistent. How many solutions will they have? Zero. Very good. They will not have any solutions. No solution, inconsistent pair of or system of linear equations, okay? But we'll come to know only when we draw the graph. Okay, next question. Cost of one pen and four pencils is rupees 30, while the cost of two pens and eight pencils is rupees 60. Represent the solution algebraically and graphically. Opening statement. Let the cost of one pen be rupees X. Let the cost of one pencil be rupees Y. Okay, so one pen X plus four pencil 4Y is equal to 30, equation number one. Second equation, two pens 2X, eight pencils 8Y is equal to 60. Can we simplify this? Yes, we can take out 2 common. It will be X plus 4Y is equal to 60. And then it will become X plus 4Y is equal to 60 by 2, which is 30, equation number 2. So these two are your representation of the given situation in algebraic form. Okay, representation of the given situation in algebraic form. Can you show me the example two, what do you want, the equations? Yes. Okay, I will show you. Please write it down first, this one, then I will show you. Okay. Let everyone note it down. Yes. You can, but then your truth table will become little bit complicated because it will have big numbers. So there your calculations will increase. But if you simplify first and your equation is simple, then your truth table will be simple. Then your plotting will be easy. Yeah, so for easy plotting, you should always simplify. Okay. So this is your question number 2, example 2. Okay. Okay, so just to show you this for the third example, whatever equations we have got, after solving them, we get, after plotting them on graph, we get coincident lines. Does it represent consistent pair of equation or inconsistent? So consistent. Consistent, exactly. And how many solutions will be there for both the equations? Infinitely many. Very good. Infinitely many solutions. Okay. So after plotting, you will encounter this. Okay. So this is the first exercise for today, exercise 3A, which is to be done before tomorrow's class. I told you already. See, this is there are just simple questions and only 8 questions. And very, very straightforward. Okay, you can easily do it. You just need to put a couple of hours of hard work. Second thing, tomorrow class is at 2:30. And in tomorrow's class, we will solve the doubts from this exercise 3A and also the previous chapter's exercise, that is 2C. Mainly, it is for doubt solving. If the doubts are solved quickly, then we'll go to the second part of this chapter. Okay, if the doubts are solved quickly and we are able to do everything
within the time limit. Then we will move to the second part. But for tomorrow, the homework will be exercise 3A. Yes, Niharika. Sir, on Friday, there will be test of second chapter, right? Maths. Yeah, exactly. Polynomials. Okay, guys. So, enough for today. Yes, I'll just sir. stop the recording.